मुर्गियाँ हमेशा चावल पसंद करती हैं, इसलिए अगर तुम्हारे हाथ में चावल है तो तुम्हें कभी मुर्गियों की कमी नहीं होगी। जब तक तुम चावल नहीं गिराते, मुर्गियाँ तुम्हें छोड़कर नहीं जाएंगी। लेकिन तुम्हें हमेशा मुर्गियों पर नजर रखनी होगी, क्योंकि पेट भरने के बाद वे कहीं भी अंडे दे सकती हैं। लेकिन अगर तुम मुर्गियों को पिंजरे में बंद कर दो तो वे ना तो खा पाएंगी और ना ही अंडे दे पाएंगी। अगर तुम पिंजरा खोल दो और फिर चावल बिखेरो तो मुर्गियाँ बस चावल के पीछे भागेंगी। उन्हें फर्क नहीं पड़ेगा कि चावल किसने डाला है। मुर्गियों की नजर में हमेशा सिर्फ हाथ का चावल ही मायने रखता है, चाहे वो नकली ही क्यों ना हो। लेकिन जैसे ही उन्हें पता चलता है कि तुम्हारे पास चावल नहीं है, वे तुरंत तुम्हें छोड़ देंगी। यही हकीकत है, इसलिए कोई दीवार पार नहीं की जा सकती। बस तुम्हारे हाथ में चावल कम है, बस इतनी सी बात है।